अरे चिंटू, मेरे तरबूज और जूस के ऊपर ध्यान रखना। ओके अंकल। अरे बाप रे, ये क्या, अंकल का तरबूज और जूस तो गिर गया, अंकल मुझे मारेंगे। अरे चलो यार, मैं खेत में जाता हूँ। अरे यार, अब मैं क्या करूँ? चलो यार, आइडिया, मैं तरबूज का गुदा निकालता हूँ। निकाल दिया। अब मैं इसका जूस बनाता हूँ। बना दिया। अरे यार, ये अंकल तो यहाँ आ रहे हैं। चलो यार, मैं फटाफट यहाँ ये तरबूज रख देता हूँ। रख दिया। इसका जूस निकालता हूँ। निकाल दिया। अब मैं जूस का गिलास यहाँ रख देता हूँ। अरे चलो यार, मैं मेरा तरबूज और जूस का गिलास देखता हूँ। अरे हाँ, ये तो सही सलामत है। हाँ हाँ हाँ, अंकल को पता नहीं चला। लाइक कर दो।